बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। राज्य में आहरी कमिब शीत तातिब बसंत सेपटे पश्चिम झड़ प्रभाव राज्य में पुणी होईपारे प्रबल वर्षा सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग। एपटे घन कुहुड़ी ओडिशा 11 जिला को येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती आजिर ताजा खबर। तबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिर वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तो ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पाउछंती आपनकर साथी साथी मान को वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे घन कुहुड़ी नै 11 जिला को येलो वार्निंग जारी कर जायछे। एनै भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्रରୁ सूचना मिलिछे। येलो वार्निंग जारी होइतवा 11टी जिला गुडी हेउछि अनुगुल, जगतसिंहपुर, ढेंकानाल, पुरी, खोर्धा, कंधमाल, नयगढ़, गंजाम, रायगड़ा और कोरापुट। आउ सेपटे राज्य में आहरी कमिब शीत। तेबे बर्तमान रही गुरुचाप बलय जो राज्य को जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रवेश करुच्छे। याद्वारा राज्य में शीत ह्रास होगा सहित कुहुड़ीर प्रभाव रहुच्छे। यही स्थिति जारी रहिबा सहित मास शेष बेलू वर्षार आशंका रही। तेबे एक पश्चिम झड़ प्रभाव में राज्य में 27 जनवरी 2 फेब्रुआरी मध्य किछि स्थान में हाल्कारु मध्यम धरणर वर्षा संभव रही। याद्वारा शीतर प्रकोप कमिवा नहीं आकलन कर पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहते आज सारा राज्य में शीत कमिब। सप्ताह पर्यंत पाग सुखला रहिबा सह दिनर तापमात्रा वृद्धि पाइब। लागि रहितवा कोहला पागरे परिवर्तन आसिबाकु थिबा बेले 22 तारिख पर कुहुड़ीर मात्रा ह्रास होइब। तेबे आकलन करा जाउछि जे आज राति आसंता काली मध्य उपकूल में सर्वनिम्न तापमात्रा 1 डिग्री सेल्सियस बढ़ी तापर 5 दिन पर्यंत प्रायतः अपरिवर्तित रहिबो। तेबे अभ्यंतर दक्षिण में सर्वनिम्न तापमात्रा आज राति क्रमश बढ़ी 23 सुधा प्राय 3 डिग्री बढ़िबो और तापर 2 दिन अपरिवर्तित रहिबो। 25 सुधा प्राय 5 डिग्री बा अधिक वृद्धि होई पारे। एही तापमात्रा वृद्धि फल सारा राज्य में शीत कमी जीवो। तेबे वर्तमान ENSO लालिना चालू रही। तेबे एप्रिल मासरे ENSO स्वाभाविक अवस्था रहिबा सह जून पर ENSO एल निनो अवस्था को आसी पारे। एणु मौसुमी आरंभ में स्वाभाविक और मौसुमी मध्यभागरू एल निनो रहिबार विभिन्न मॉडल आकलन करुछन्ते।